LG TROMM 6 kg WD-10185TP। प्रॉब्लम इसमें है TCP जो कि स्टार्ट नहीं हो रहा। हमने मेन कोड को हमने लगाया पावर में, मगर ये स्टार्ट नहीं कर रहा। तो मेन पीसीबी का प्रॉब्लम है, ये डेड है पीसीबी। इसको चेक करेंगे पीसीबी में प्रॉब्लम क्या है। या तो पीसीबी तक पास सप्लाई नहीं जाता रहेगा तो भी चालू नहीं होगा। अगर पीसीबी में सप्लाई जाता है और ऑन नहीं होता इसका मतलब पीसीबी में प्रॉब्लम है। हम खोल के चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है इसमें मशीन में। अगर पीसीबी में प्रॉब्लम है तो हम इसको रिपेयरिंग के लिए दे देंगे, तो ये रिपेयरिंग होके आ जाएगा। यह है LG TROMM 6 kg का सर्किट। हमने यहाँ पर 230 का सप्लाई हम देख के चेक करेंगे लगाकर एसी में प्रॉब्लम है या किसी और में प्रॉब्लम है। हमने लगाया, चालू नहीं हो रहा। इस बोर्ड में ही प्रॉब्लम है। मेन सप्लाई यहाँ पर लगता है 230 AC सप्लाई के बाद पूरे सर्किट में जाता है।